तो अगर आप भी कॉमेडी वीडियो बनाते या बनाने के बारे में सोच रहे हो तो आपने ये साउंड इफेक्ट तो सुने ही होंगे। चलिए बताते हैं आप इसे फ्री में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन जब आपने अब तक हमें फॉलो नहीं किया तो फॉलो जरूर करें। सिंपली गूगल ओपन करना है और यहाँ पर सर्च करना है mindlessly.com और इस वेबसाइट पर आ जाना। तुम्हें जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए तुम उस पर क्लिक कर उसे डाउनलोड कर सकते हो।